गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज है भाई दूज और मेरे हस्बैंड ने धनतेरस के पहले मेरे लिए दिवाली गिफ्ट ऑर्डर किया था। तो थोड़ा मुझे डाउट है कि क्या आ रहा है, बट आई एम नॉट श्योर। तो आज मेरा गिफ्ट आने वाला है, वो लेने गए हैं। सो मैं देखती हूँ, फिर मैं वीडियो में बताऊंगी क्या आएगा। बट मुझे जो डाउट है मैं बता देती हूँ। मुझे लग रहा है वॉशिंग मशीन उन्होंने ऑर्डर की है, बट जो मुझे चाहिए वो की या दूसरे की, ये मुझे नहीं पता। सो देखते हैं क्या आने वाला है। तो मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि उन्होंने सोचा था कि दिवाली तक आ जाएगा, बट काफ़ी लेट हो गया, नहीं आया। तो आज मंडे है, आज शायद डिलीवर हो। तो जैसे ही आता है मैं आप लोगों से ब्लॉग में शेयर करूँगी, ठीक है। बेबी, हमारा गिफ्ट आ गया। ये गिफ्ट आ गया हमारा। आप कितने खुश हो? ओह माय गॉड, बहुत खुश हो शोना। आय हाय, कितना खुश है, गिफ्ट आ रहा है। पापा ने दिवाली गिफ्ट दिया और निन्नू आ रही है आपको। क्यूटी पाई, शावी, अपना गिफ्ट आ रहा है दिवाली का, बाहर आ गया। सो मत, जागो, सोने में लगी है शोना। ए शोना, बाबू उठो, अपना गिफ्ट नहीं देखना। तो फाइनली मेरा गिफ्ट आ गया है, एंड ये रहा मेरा दिवाली गिफ्ट। मेरी फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन, यही उम्मीद की थी मेरे हस्बैंड से। मुझे फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन चाहिए थी, मुझे वही मिला। तो इस टाइम टू सैनिटाइज करने के बाद मैं उसको खोलूँगी।